بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم all. Hello and welcome to our online lecture series on electronic devices and circuits. In last class, we started the topic of small signal analysis. And if you remember, I showed you various models, including the pi model and the p model. And we discussed that what we do is we replace the BJT symbol in our circuit by this by one of these small signal models, and then carry out the small signal analysis. Why we do this? It's because it simplifies or it helps us in our analysis in order to find out the relevant parameters. What are those parameters? We shall see shortly, either in today's class or in the next lecture. So then at the end of the previous lecture, मैंने आपसे कहा था कि हम derivation की तरफ जा रहे हैं. कुछ चीजें मैंने आपको वहाँ बताई थी. Let's continue with that derivation. मैं model आपको already दिखा चुका हूँ. So if you are not interested कि वो model कैसे derive हुआ है, कहाँ से आया है, then you may skip this lecture. But again, as said previously, I do not recommend. Okay, if this was not an online class, तो मैं आपको कभी भी in fact option भी नहीं देता कि आप skip करें. But शायद online में थोड़ा सा आपको problem हो रही होती है, तो इस वजह से अगर आप skip करना चाहें तो that's your choice. But I do not recommend this. Instead of that, I would say कि go through this lecture and for the queries, ask me during the interactive session. That is why we have our interactive session. Chaliye, let's continue with our discussion. So here the same circuit which was discussed in previous lecture is shown here in a different way. So here you can see students ki aapko DC voltage alag nazar aa raha hai aur saath saath aapko ek AC voltage nazar aa raha hai. Theek hai, wahan pe aapko dono ek saath dikhaya hua tha humne. So ab yahan pe ek voltage hai VBE, iski koi certain value hogi jo given hogi, maybe 2 volt, 3 volt, 4 volt, whatever. And then you have your AC signal which needs to be amplified. और साथ साथ हमें ये ensure करना है कि this junction remains reverse bias. Which junction? I'm talking about this junction. Why? Because we are working in active mode. Remember, whenever we are talking about amplifier, it is understood that we have to operate it in active mode operation. ठीक है? अच्छा जी. अब हमें करना क्या है? कि हमने यहाँ पे एक आप कह सकते हैं कि हमने इनपुट सिग्नल को सुपर इम्पोज कर दिए. ठीक है, किसके ऊपर इम्पोज? सुपर इम्पोज किए ऑन आवर डीसी वोल्टेज. ये डिस्कशन में आपको रिमेम्बर है, पीछे भी किया था. अब दोनों वोल्टेज हमने अप्लाई कर दिए. अब हमने देखना है कि आउटपुट में हमारे पास किस तरीके से वोल्टेजेस आते हैं. उसके लिए हमें अभी करना ये होगा कि हम डीसी एनालिसिस और एसी एनालिसिस को जो डिफरेंट पार्ट में भी तोड़ सकते हैं और उसके बाद देखते हैं कि क्या होता है. तो चलिए, सबसे पहले अगर हम इस सर्किट में देखेंगे, हम सिर्फ डीसी को यूज करते हैं. तो इफ यू हैव ओनली डीसी, देन दिस एसी विल बी सिंपली शॉर्ट सर्किटेड, ये आपके पास इग्नोर हो जाएगा. आप इसको रिमूव कर दीजिए एंड देन यू हैव दिस सर्किट. अब इस सर्किट के आने के बाद दिस इज द डीसी बायसिंग. एम्पलीफायर एनालिसिस में सबसे पहले हमें, जैसे हमने डिस्कस किया था पहले भी, कि वी हैव टू डू डीसी एनालिसिस. व्हाई? इन ऑर्डर टू फाइंड आउट अ स्टेबल क्यू पॉइंट. ठीक है, ऑपरेटिंग पॉइंट आपके पास, आप यू हैव टू आइडेंटिफाई दैट, एंड उसके लिए आपको डीसी एनालिसिस करनी पड़ती है. सो वंस यू डू द डीसी एनालिसिस, यू विल फाइंड आउट द फॉलोइंग रिलेशनशिप. ठीक है, ये आपको रिलेशनशिप मालूम है, कोई नई चीज नहीं है इसमें आपके लिए. VCE इज नथिंग बट VCC माइनस ICRC. एक्चुअली दिस इज नॉट VC, दिस इज VC, बट फॉर दिस सर्किट VC एंड VC आर एग्जैक्टली द सेम. तो आप चाहे VC लिखें या आप इसे VCE लिखें, बात एक ही है. ओके, अब अगर हम एक सिग्नल अप्लाई करें VBE, रिमेंबर नाउ दिस सिग्नल VBE, दिस इज ओनली एसी. सो आपको VB स्मॉल नजर आ रहा है और जो सब्सक्रिप्ट में BE लिखा हुआ है वो भी स्मॉल है. तो दिस मींस इट्स ऑल इज जस्ट एसी सिग्नल. ठीक है, सो अब अगर मेरे पास ये भी आ गया है तो आप टोटल इंस्टेंटेनियस बेस टू एमिटर वोल्टेज क्या हो जाएगा? सी, दिस इज द टोटल इंस्टेंटेनियस बेस एमिटर वोल्टेज. तो इट हैज एसी पार्ट एंड इट हैज डीसी पार्ट एज वेल. कैसे पता चल रहा है? स्मॉल इज रिप्रेजेंटिंग स्मॉल प्लस दिस कैपिटल, दिस कॉम्बिनेशन इज एक्चुअली रिप्रेजेंटिंग इट हैज बोथ एसी एंड
bc parts, and this will be given by simply by this relationship. ठीक है, इसको गौर से देखिए स्टूडेंट्स. सो दिस इज योर बोथ पार्ट्स एंड इट इज इक्वल टू योर dc. सी सब के सब कैपिटल एंड दिस इज योर dc एंड दिस इज योर ac पार्ट. ठीक है जी, अब हम क्या करें, वी नो द वैल्यू ऑफ द इक्वेशन ऑफ करंट इज गिवन बाय दिस रिलेशनशिप. ic इज is e raised to power vb or vt. Now this VB, remember this is a total collector current. इस वक्त ये total collector current है. इसमें AC भी है और इसमें DC part भी है. So it is given by this relationship. And this VB is again both AC and DC. So हमने क्या किया, इस VB को replace कर दिया by this VBE plus small VB. So this is DC and this is your AC. हम करने ये जा रहे हैं कि model drive करने. तो model चूंकि सिर्फ AC का है, तो हमें करना ये है कि हम AC quantities को अलग कर सकें, अगर हम कर सकते हैं तो उसी के लिए हम यहाँ पे कोशिश करें. वंस यू डू दैट दिस रिलेशनशिप कैन बी रिटन डाउन लाइक दिस. ठीक है, सो स्टूडेंट्स डोंट वरी अबाउट इट, यू वांट टू बी आस्क्ड अबाउट डेरिवेशन, ट्राई टू अंडरस्टैंड द कंसेप्ट हियर. ठीक है, सो इफ यू सिंपली यूज दिस रिलेशनशिप यू विल गेट दिस रिलेशनशिप एंड देन फ्रॉम दिस यू सी ये जो आपके पास पार्ट आपको नजर आ रहा है कौन सा पार्ट भी, अगर मैं आपको दिखा सकूँ यहाँ पे इंशाल्लाह, तो ये जो आपके पास पार्ट है, हाँ यस, दिस इज दिस पार्ट इज नथिंग बट योर, इसकी बात नहीं कर रहा हूँ, चलिए ये भी है, दिस इज ऑल योर डीसी पार्ट है ना, आप देख सकते हैं इट इज वीबीई इज कैपिटल. सो दिस कैन बी रिप्लेस्ड बाय सिंपली आईसी. तो इसकी जगह मैंने आईसी लिख दिया और मेरे पास ये टर्म रह गई ई वीबीई अपॉन वीटी. ठीक है, अच्छा जी, अब आपको मालूम है टेलर सीरीज एक्सपेंशन किस तरीके से करते हैं. फॉर दिस रिलेशनशिप इज गिवन बाय दिस, या आपने मैथ्स के कोर्सेज में पढ़ा होगा, ई रेज़ टू पावर एक्स इज 1 प्लस एक्स प्लस एक्स स्क्वायर अपॉन 2 फैक्टोरियल प्लस एक्स क्यूब ओवर 3 फैक्टोरियल एंड प्लस डॉट डॉट इट कंटिन्यूज. ठीक है, एक्स 4 अपॉन 4 फैक्टोरियल एक्स 5, अब जितना आप इसको बढ़ाना चाहें. ठीक है, अच्छा इसमें अगर आप गौर करें, अगर आपके पास जो टर्म है एक्स स्क्वायर, अगर आपके पास ये x वाली टर्म बहुत स्मॉल हो जाए तो क्या होगा, इफ द वैल्यू ऑफ दिस टर्म x इज स्मॉल देन x स्क्वायर एंड x क्यूब और द हायर ऑर्डर टर्म्स विल बिकम इनसिग्निफिकेंट. क्यों, करके देख लीजिए, एनी वैल्यू व्हिच इज लेस देन 1 अगर आप उसका स्क्वायर करें क्यूब करें तो आपके पास जो आंसर आएगा दैट विल बी इवन लेस. ठीक है, और स्मॉल वैल्यू आएगी, व्हिच मींस कि अगर आपके पास स्मॉलर वैल्यू है तो उसकी उसको जब आप स्क्वायर करते हैं क्यूब करते हैं तो एसेंशियली आप उसकी वैल्यू को और लोअर करना है. ठीक है, विच मींस कि अगर तो मेरे पास एक्स की वैल्यू बहुत कम है तो फिर मैं क्या कर सकता हूँ, देन आई कैन ओनली कंसिडर मे बी जस्ट दीज टर्म्स. ठीक है, और मैं इन टर्म्स को सिंपली निग्लेक्ट कर सकता हूँ. ठीक है, ये जो मेरे पास दो टर्म्स हैं और हायर ऑर्डर टर्म्स, फॉर दैट टू हैपन दिस एक्स हैज टू बी वेरी स्मॉल. ठीक है, और यहां पे आपके पास क्या है x, कैन यू सी दैट व्हाट इज द वैल्यू ऑफ x, दिस x इज नथिंग बट vb अपॉन vt. सो नाउ इफ दिस कंडीशन कैन बी सेटिस्फाइड देन हम इस e रेज़ टू पावर vb और vt को इस रिलेशनशिप से लिख सकते हैं. सो 1 प्लस x, यहां पे x क्या है, vb अपॉन vt. नाउ द मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट हियर इज दैट the x which has been considered here vb or vt it has to be very small. ठीक है, अगर ये small है तो फिर आपके पास ये condition satisfy हो सकती है. तो पिछली slide के अंदर हमने discuss किया था कि x has to be small so that जो हमने assumption ली है वो valid हो जाए. ठीक है जी, हमने देखा कि e raised to power vb और vt को हमने लिख दिया simply by 1 plus vb upon vt, और ये सिर्फ तब valid हो सकता है कि अगर मेरे पास vb upon की जो वैल्यू है vb अपॉन vt की जो वैल्यू है वो बहुत ही एक लो वैल्यू हो. ठीक है, हमने x में अगेन रिपीट कर देता हूं, और x was अगर हम देखें x was vbe अपॉन vt. ठीक है, सो अगर ये वैल्यू vbe इज वेरी स्मॉल, इस टर्म की अगर हम बात करें, अगर ये बहुत ही मेरे पास लो वैल्यू है तो देन दिस एक्स विल बी वेरी लो. ठीक है, इसकी वैल्यू लो होती जा रही होगी.
सो दिस दिस इज द की पॉइंट हियर स्टूडेंट्स, प्लीज पे अटेंशन. ठीक है, कि हम करते ये कि अब हम अपनी बात करने जा रहे हैं कि इसको स्मॉल सिग्नल एनालिसिस क्यों करते हैं. ठीक है, सो इन ऑर्डर टू मेक श्योर दैट हायर ऑर्डर टर्म्स आर कैन बी इग्नोर्ड, कैन बी निग्लेक्टेड, दिस वी वी हैज टू बी लेस देन वी टी, एंड दिस इज द कंडीशन फॉर स्मॉल सिग्नल अप्रोक्सीमेशन. सो अगर आपने जो वी वी यूज किया हुआ है, जो आपने अप्लाई किया है स्मॉल, जो ए सी सिग्नल आपने अप्लाई किया है, इफ द वैल्यू ऑफ वी वी इज लेस देन वी टी, जितनी वैल्यू कम होगी उतने ही आपके पास स्मॉल सिग्नल एनालिसिस आपके पास क्लोज टू रियल नंबर्स आ रही होगी. ठीक है, सो यू हैव टू मेक श्योर दैट अप्लाइड वोल्टेज इज अ वेरी स्मॉल वैल्यू. अगर उसकी वैल्यू उससे ज्यादा है तो उसके बाद जितनी भी आप आगे अपनी अजम्पशन लेने जा रहे हैं वो जस्टिफाई नहीं हो पाएंगे. ठीक है, चलिए. सो अगर ये मेरे पास कंडीशन है, देन वी नो दैट दिस आई सी कैन बी रिटन एज दिस रिलेशनशिप. ठीक है, क्योंकि ये पार्ट हमने पीछे देख लिया था. सो IC इज नाउ इक्वल टू IC प्लस IC अपॉन VT इनटू VBE. सो इट हैज नाउ टू पार्ट्स. ठीक है, VB अपॉन VT आपके पास था, ये आपके पास, दिस इज योर AC कंपोनेंट, दिस इज योर DC कंपोनेंट. ठीक है, सो नाउ आई कैन राइट डाउन दैट माय AC कंपोनेंट इज दिस कंपोनेंट. ठीक है, सो आई हैव द वैल्यू ऑफ माय AC सिग्नल. सो IC भी आपके पास स्मॉल है, VBE भी आपके पास स्मॉल है. And they are related with each other using this relationship of IC upon VT. Okay. So ये हमारे पास relationship आ गया, ठीक है. So it's all AC at this moment. So IC is, but we also know another relationship. या अगर हम चाहें तो ये term जो मुझे यहाँ नजर आ रही है इसको मैं replace कर सकता हूँ IC upon VT को. Well, let this be replaced by another term. And let me call that term as GM. So मेरे पास relationship क्या हो गया, IC is GM into VBE. तो इन दो equation को if you compare these two equation, then GM is nothing but equal to IC upon VT. ठीक है, so GM is equal to IC upon VT. In this GM is your transconductance, जो पिछली lecture के अंदर भी हमने discuss किया था कि transconductance amplifier क्या होता है, जिसका output current हो और उसका input voltage आ रहा हो. So this is the transconductance. You always should know this relationship for transconductance for a BJT. So answer is ampere per volts. Okay. Okay. And we know that transconductance ki value kis per dependent hai? IC ke upar hai. IC ki value badhegi. Simply aapke paas transconductance ki value bhi saath saath badhna shuru ho jayegi. Okay, once we have this, then we can also find out the relationship for base as well, base current as well. We know we have derived for the collector current, and for base current it is simply the DC component plus the AC component. अब ये AC component मेरे पास क्या है, क्योंकि मैं collector में जो AC component है वो अलग कर चुका हूँ, तो base का जो मेरा component होगा वो क्या होगा, it is given by simply IC is beta IB. So then base current is nothing but IC upon beta. ठीक है, so I hope ये चीज, ये point आपको समझ में आ गया students. ठीक है, ये कहाँ से आई ये relationship, मैं IC की value पीछे निकाल चुका था, that was simply हमारे पास relation IC was GM into VBE. ठीक है, so अगर मैं IC को beta से divide कर लूँगा, क्योंकि I know that I have studied, अगर मैं DC equivalent लिखूँ तो IB is IC upon beta. So this term is actually my this term is my collector current. I have divided it by beta, and when I do this, this is what I get. Achha, so agar main ab VB aur IB ke darmiyan ek relationship likhu, then VB upon IB will be equivalent to a resistance which is defined as the small signal input resistance between base and emitter. Base emitter ke darmiyan hai. When you are looking into the base, yani agar ab base side se dekh rahe ho, if you look from your base side, the resistance that you shall see will be your R pi, and this R pi is given by this VBE upon IB. ठीक है, ये इसकी definition है. तो इसके अंदर ये relationship क्या हो जाएगा, अगर VBE upon IB करेंगे, this relation simplify to a beta or GM. तो ये भी इसके एक relationship है, और चाहे तो आप ये भी use कर सकते हैं. And now how have I got this relationship, बड़ा simple है जी. GM is IC upon VT put कीजिए, और IC is beta IB, simplify करेंगे you will get this relationship.
सो नाउ यू सी कि ये आर पाई आपके पास कहाँ से आ रहा है, ठीक है? तो दिस इज अ स्मॉल सिग्नल पैरामीटर, दिस इज नॉट अ सेपरेट रेजिस्टेंस विच इज कनेक्टेड, ठीक है? सो दिस दिस इज द रेजिस्टेंस दैट अपीयर्स व्हेन वी आर डीलिंग विद स्मॉल सिग्नल एनालिसिस, एंड दिस रेजिस्टेंस अपीयर्स बिटवीन बेस एंड एमिटर व्हेन यू आर लुकिंग इनटू द बेस. सो सिमिलर आर द रिलेशनशिप फॉर एमिटर करंट एज वेल. इफ यू डू सो यू विल गेट दीज रिलेशनशिप अगेन. ठीक है स्टूडेंट्स, ये बड़ा सिंपल है, इसको आपने खुद कर लेना. सो यू विल गेट दैट आई इज इक्विवेलेंट टू आई ई कैपिटल आई ई अपॉन वी टी. वॉट इज कैपिटल आई ई? दिस इज द डी सी करंट, ठीक है? एंड दिस स्मॉल आई ई इज योर ए सी पार्ट, ठीक है? सो अगर मैं अगेन आई ई और वी बी या वी बी अपॉन आई ई के दरमियान एक रिलेशनशिप निकालू, तो आई विल गेट अ रेजिस्टेंस, एंड दिस रेजिस्टेंस इज कॉल्ड माई एमिटर रेजिस्टेंस, एंड इट्स बिटवीन बेस एंड एमिटर लुकिंग इन टू द एमिटर, ठीक है? और इसको आप सिंपली लिख सकते हैं बाय दिस रिलेशनशिप वी टी अपॉन आई, जो कि सिंपलीफाई होके अल्फा अपॉन जी एन बन जाएगा. एंड हाउ दिस सिंपलीफाइज टू वन ओवर जी एन, क्योंकि अल्फा की जो आपके पास वैल्यू होती है दिस इज ऑलवेज ऑलमोस्ट इक्विवेलेंट टू वन, तो आप अल्फा को सिंपली रिप्लेस कर सकते हैं बाय वन. आई होप दिस इज क्लियर. सो नाउ वी कैन रिलेट द टू रेजिस्टेंसेज, द मॉडल रेजिस्टेंसेज आर पाई एंड आर ई. ये आपस में कैसे रिलेटेड है इसके लिए हम इनकी डेफिनेशन देख लेते हैं, ठीक है जी? नाउ दिस इज वन सर्किट, सो इट सेज दैट आर पाई इज इक्वल टू वी बी ई अपॉन आई बी, एंड दिस आर ई इज इक्वल टू वी बी ई अपॉन आई ई, ठीक है? जैसे मैंने आपको बताया था आर पाई इज द रेजिस्टेंस विच यू आर लुकिंग इन टू द बेस. अगर आप बेस साइड से आप देख रहे हैं तो जो आपको रेजिस्टेंस नजर आएगी दैट विल बी योर आर पाई, वेयर इज दिस इज द रेजिस्टेंस लुकिंग इन टू द एमिटर, ठीक है? ओके, नाउ दे आर रिलेटेड बाय दिस रिलेशनशिप. अब ये रिलेशन कहाँ से है आपके पास? आर पाई इज इक्वल टू बीटा प्लस वन आर ई, ठीक है? लेट मी शो यू कि रिलेशन हमारे पास कहाँ से आया. सो अगर आप इन डेफिनेशंस में देखें, आप वी बी का रिलेशनशिप निकाल सकते हैं फ्रॉम हेयर. वी बी इज इक्वल टू आई बी इंटू आर पाई, एंड हेयर वी बी इज इक्वल टू आई ई इंटू आर ए. सो ये अब मेरे पास रिलेशन आ चुका है. सो फ्रॉम दिस आई कैन नाउ रिलेट माई IE and IB, because I know that IE is equal to IE is nothing but beta plus 1 into IB. So अगर मैं यहाँ पे beta plus 1 into IB place कर दूँगा, तो IB and IB will cancel out and what will be left will be this term, ठीक है? यहाँ पे पहले आपको यहाँ करके दिखाया जा रहा है, so this term will be left. So beta plus 1 into RA. So remember whenever if you know the value of RE, you can find out the value of R pi. Or the vice versa is also valid. Now, if you have a look at your circuit, the original circuit from where we started, we can now write down the equation for VCE, which is the collector voltage, because the ammeter is grounded. So this VCE, which is actually the sum of both AC part and the DC part, is given by this relationship. So VCC minus ICRC. IC again, आप देख सकते हैं, this is both AC and DC. So we replace this IC by these two. So we have IC plus small IC. इसको जब आप simplify करेंगे, तो this is what you get. And now if you pay attention, आपके पास DC part खुद बहुत automatically separate out हो चुका है, ठीक है? So this is your AC portion. Oh sorry, DC portion. So this is then given by VC is equivalent to total VC is equal to the DC part and your AC part. सो डीसी पार्ट आपके पास आ चुका है. अब अगर आपको सिर्फ एसी पार्ट लिखना है वीसीई का, तो दैट विल बी इक्विवेलेंट टू व्हाट? जाहिर है माइनस आईसीआरसी. सो यू सी दिस इज योर एसी कंपोनेंट, एसी पार्ट, वीसी इज इक्विवेलेंट टू माइनस आईसीआरसी. एंड इफ यू नाउ पुट द रिलेशनशिप फॉर आईसी, सो दिस विल बी योर रिलेशनशिप. व्हाई? बिकॉज वी नाउ नीड टू फाइंड आउट द वोल्टेज गेन. Output is your collector voltage and input was your emitter voltage, base emitter voltage, ठीक है? So अगर आप put करें IC, IC is GM VB RC, and then this is what you get. So VCE is equivalent to minus GM RC into VBE, ठीक है? So ये आपके output voltage हो गया VCE, VBE आपके पास क्या है? Input voltage. तो फिर आपके पास amplifier का gain क्या हो गया जी? Gain is nothing but output voltage divided by the input voltage. Output is your VCE or VC whatever you want to say, and input is VBE. So the gain comes out to be minus GMRC. Now this is a very important relationship. Here you see a minus. This minus tells you that there is a phase shift between output voltage and input voltage.
दिस मीन्स कि अगर आपके पास इनपुट की नेगेटिव पीक आ रही है तो आउटपुट की पहले पॉजिटिव आएगी, या अगर इनपुट की पहले पॉजिटिव आ रही है तो आउटपुट की पहले आपके पास नेगेटिव पीक आ रही होगी। साथ साथ यू ऑल्सो गेट टू नो दैट द वोल्टेज गेन इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू जी एम, विच मीन्स जी एम की वैल्यू अगर आपके पास ज्यादा होगी तो आपके पास वोल्टेज गेन भी बढ़ रहा होगा, ठीक है। इन जी एम इज गिवन बाय सिंपली आई सी अपॉन वी टी। नाउ हेयर आर योर मॉडल्स। अब आई होप कि आपको ये थोड़ा सा समझ में आ रहा होगा मॉडल कहाँ से आए। सी दिस इज योर पाई मॉडल। पाई मॉडल के अंदर दिस इज आर पाई, आर पाई हमने पीछे ड्राइव किया था, ठीक है। इन दिस इज बिटवीन बेस एमिटर, ठीक है। और वॉट इज दिस वी पाई, दिस इज सिंपली द वोल्टेज बिटवीन बेस एंड एमिटर। आप इसे चाहे तो वी बी ई कह सकते हैं या वी पाई कह लें। पाई मॉडल में हम इसे वी पाई कहते हैं और ये बराबर है वी बी ई ही को, ठीक है। और ये जी एम वी पाई आपके पास कहाँ से आ रहा है, दिस इज नथिंग बट आई सी इज इक्वल टू जी एम वी पाई एंड वी पाई इज वी बी। सो आई सी इक्वल टू जी एम वी बी, ये रिलेशनशिप भी हमने पीछे आपको ड्राइव करके दिखाया है। तो ऐसा नहीं है कि ये वैल्यू कोई रटी रटाई वैल्यूज है, इनफैक्ट ये तमाम हमारे पास पीछे एनालिसिस जो मैंने आपको करके बताइए वहां से ये रिलेशनशिप आए। सो आई होप दिस इज नाउ मोर क्लियर एंड यू विल हैव अ मच बेटर आइडिया कि किस तरीके से आपके पास ये मॉडल आते हैं। नाउ द नेक्स्ट पार्ट इज टू रिप्लेस आवर बीजेटीज बीजेटी सिंबल्स बाय दीज मॉडल्स एंड कैरी आउट आवर स्मॉल सिग्नल एनालिसिस। सो लेट्स डू दैट। ओके, नाउ दैट वी आर डन विद आवर डिफरेंट टाइप ऑफ मॉडल्स, स्मॉल सिग्नल मॉडल्स, द पाई मॉडल एंड द टी मॉडल, वी आर नाउ रेडी टू स्टार्ट द डिटेल एनालिसिस ऑफ डिफरेंट एम्पलीफायर सर्किट्स। हमारे पास यहाँ पे जो टॉपिक है दिस इज कॉल्ड सिंगल स्टेज डिस्क्रीट एम्पलीफायर्स, बीजेटी की बात कर रहे हैं। सिंगल स्टेज का मतलब क्या है, बेसिकली एम्पलीफायर जब आपके पास कनेक्टेड होते हैं दे आर नॉट लाइक जस्ट वन स्टेज और जस्ट वन एम्पलीफायर, दे आर कनेक्टेड इन कैस्केडेड फॉर्म। कैस्केडेड का मतलब ये होता है कि एक का जो आउटपुट है वो दूसरे के इनपुट में जा रहा होता है। तो एम्पलीफिकेशन आपके पास डिफरेंट स्टेजेस में हो रही होती है, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास कुछ और एम्पलीफायर्स होते हैं जो आउटपुट पे लगते हैं, बिल्कुल, ठीक है। तो दोज आर आउटपुट स्टेजेस बेसिकली। तो उनमें से कुछ का काम जो लास्ट स्टेजेस होती है उनका मेन काम गेन प्रोवाइड नहीं करना होता बल्कि कुछ डिफरेंट काम होते हैं जिसको हम आगे चल के देखेंगे। हम इन्हें डिस्क्रीट कह रहे हैं क्योंकि यहाँ पे आपके पास एम्पलीफायर आईसी बेस्ड भी हो सकते हैं, इंटीग्रेटेड सर्किट बेस्ड भी हो सकते हैं। इस वक्त हम जो बात कर रहे होंगे दैट विल बी यूजिंग डिस्क्रीट कंपोनेंट्स लाइक ट्रांजिस्टर्स, रेजिस्टर्स एंड कैपेसिटर्स। सो लेट्स सी कि कौन कौन सी टाइप के हमारे पास ये सिंगल स्टेज एम्पलीफायर्स होते हैं। द थ्री बेसिक कॉन्फ़िगरेशंस ऑफ सिंगल स्टेज एम्पलीफायर्स आर शोन हियर। वन इज कॉल्ड द कॉमन एमिटर एम्पलीफायर, ठीक है। इसके अंदर आप देख सकते हैं एमिटर इज ग्राउंडेड, सो दिस एमिटर ग्राउंड इज कॉमन बिटवीन द इनपुट एज वेल एंड द आउटपुट एज वेल, इसी वजह से हम इसे कॉमन कहते हैं। सो एमिटर इज कॉमन, कॉमन एमिटर। द अदर इज कॉल्ड द कॉमन बेस, इसमें आप देख सकते हैं बेस पे ग्राउंड आ रहा है, और दिस इज कॉल्ड द कॉमन कलेक्टर, ठीक है। रिमेंबर इस वक्त जो हम एनालिसिस की बात कर रहे हैं दैट इज ओनली एसी एनालिसिस। तो ये जो आपको सर्किट नजर आ रहा है दिस इज ओनली द एसी कंपोनेंट, इसमें कुछ डीसी कंपोनेंट भी होगा जिसको यहाँ नहीं दिखाया गया। हम आगे चल के देखेंगे कि किस तरीके से हम एसी और डीसी को अलग करते हैं, ठीक है। साथ साथ यहाँ एक चीज आपको बताता चलूं, दिस ग्राउंड दिस एक्चुअली रेफर्स टू सिग्नल ग्राउंड। सिग्नल ग्राउंड का मतलब ये है कि दिस शुड बी योर एसी ग्राउंड। एसी यानी जब हम एसी एनालिसिस करें तब इस वक्त यहाँ पे ग्राउंड आना चाहिए, ठीक है, बेशक डीसी में ना आ रहा हो। आप सोच रहे होंगे हाउ इज दैट पॉसिबल, फॉर दैट इन द वेरी नेक्स्ट स्लाइड हम इस चीज को देखने जा रहे होंगे, ठीक है। सो बाय यूजिंग सम अदर कंपोनेंट्स लाइक कैपेसिटर्स जो कि डीसी में डिफरेंट तरीके से बिहेव करते हैं और एसी में डिफरेंट तरीके से बिहेव करते हैं, वी कैन अचीव दैट, ठीक है। यानी कि हमारे पास सिग्नल ग्राउंड आ रहा होगा, एसी ग्राउंड आ रहा होगा, लेकिन जब हम उसी सर्किट की डीसी एनालिसिस देख रहे होंगे तो वहां पे आपको ग्राउंड नहीं मिल रहा होगा। वी विल कॉन्फिगर दिस इन अवर अपकमिंग स्लाइड्स। तो हमें करना क्या होगा, हमें इन सर्किट्स के अंदर, रिमेंबर दीज आर एसी सर्किट्स, इनमें हमें जो हमारी बीजेटी है जो सिंबल है इसको वी हैव टू रिप्लेस, ठीक है। हम इसको रिप्लेस कर देंगे बाय अवर मॉडल्स। अब ये हम पर डिपेंड करते हैं कि हम पाई मॉडल बनाने जा रहे हैं या हम टी मॉडल बनाने जा रहे हैं। तो कभी हमारे पास पाई मॉडल को यूज करना आसान होता है, कभी टी मॉडल आसान होता है। दैट यू विल सी कि हमें कौन से यूज करना है, ठीक है जी। द वेरी फर्स्ट टाइप और द मोस्ट कॉमनली यूज्ड फॉर एम्पलीफिकेशन इज कॉमन एमिटर एम्पलीफायर। ये आपको एक पूरा एम्पलीफायर का सर्किट दिखाया हुआ है। अब आप देख रहे होंगे यहाँ बहुत सारे कंपोनेंट्स आ गए, ठीक है। सो इट हैज बोथ डीसी कंपोनेंट, इट हैज एसी कंपोनेंट एज वेल।
इसकी डिटेल एनालिसिस हम अपने नेक्स्ट लेक्चर के अंदर करेंगे, आज मैं सिर्फ आपको इसको इंट्रोड्यूस करा रहा हूँ। सो इसके डिफरेंट पार्ट्स हैं, डिफरेंट पोर्शन है अगर मैं आपको दिखा सकूँ, ठीक है, इस सर्किट के। सो अगर मैं इस सर्किट की बात करूँ जो मैं अभी आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, दिस इज द डीसी कंपोनेंट, ठीक है, दिस इज द डीसी पार्ट। तो ये वो सर्किट है जो हम पीछे भी सॉल्व करते रहे, जिसके अंदर हमने आपको याद होगा यहाँ पे वोल्टेज डिवाइडर लग रहा था, तो हमने इन सवालों को सॉल्व किया था अपने पिछले चंद लेक्चर्स के अंदर। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वी हैव अ डीसी सोर्स वीसीसी जो हमने लगाई हुई है, जीरो क्यों लिखा हुआ है अभी से परेशान मत हो। अब क्या हो रहा है, इसके जरिए से हम अपने सर्किट की डीसी बायसिंग कर रहे हैं, और डीसी बायसिंग किस लिए कर रहे हैं, सो दैट वी हैव अ स्टेबल क्यू पॉइंट, ठीक है, क्यू पॉइंट हमारे पास है, इसके लिए हमें डीसी बायसिंग करनी होती है। Once the transistor has been biased properly, उसके बाद अब हम क्या करते हैं कि हम अपने सर्किट के अंदर now we introduce this AC part, ठीक है। अब this V signal, this is my AC signal which has to be amplified, और इसके साथ साथ अब आपको क्या नजर आ रहा है, you have used some other capacitor CC1, CC2 and CE। यहाँ पे क्या चीज है, ये जो capacitors हैं ये हम एम्पलीफायर, दीज आर कॉल्ड कैपेसिटर कपल्ड एम्पलीफायर्स, ठीक है, सीसी एम्पलीफायर भी कहते हैं, कैपेसिटिवली कपल्ड एम्पलीफायर्स। तो ये कैपेसिटर्स, इनका क्या काम होता है, कैपेसिटर्स CC1 और CC2, दीज आर योर कपलिंग कैपेसिटर्स, ठीक है, इनका काम होता है कि आपके एम्पलीफायर को इनपुट और आउटपुट के साथ कपल करना। यानी आप देख सकते हैं दिस इज योर इनपुट स्टेज, ठीक है, अगर मैं इसको दिखा सकूं, जस्ट अ मोमेंट, सो यहां पे दिस इज योर इनपुट स्टेज एंड दिस इज योर आउटपुट स्टेज, ठीक है। सो इनपुट और आउटपुट को कपल करने के लिए हम कैपेसिटर्स को यूज कर रहे होते हैं। ये क्या करते हैं फॉर डीसी, ये आपके पास क्या हो जाते हैं, ओपन सर्किट हो जाते हैं, कैपेसिटर की कैरेक्टरिस्टिक है, फॉर डीसी कैपेसिटर एक्ट्स लाइक ओपन सर्किट एंड फॉर एसी इट एक्ट्स एज अ शॉर्ट सर्किट provided the frequency is the desired frequency, ठीक है, हम assume ये करेंगे कि AC में these will always act as open circuit, sorry short circuit for AC, ठीक है। Now lastly हमारे पास जो capacitor रह जाता है, this is my coupling capacitor। अब ये coupling capacitor किस लिए use होता है, this coupling capacitor is used for providing signal ground at emitter, this is a common emitter amplifier, ठीक है, emitter के ऊपर आपके पास ground आ जाएगा जब हम इसकी AC analysis करेंगे, ठीक है। तो कैपेसिटर विल एक्ट एज शॉर्ट सर्किट और आपके पास ऑटोमेटिकली यहाँ पे क्या आ जाएगा, यू विल गेट अ ग्राउंड हियर, अ जीरो वोल्ट हियर, दैट इज व्हाई दिस इज कॉल्ड अ बायपास कैपेसिटर। सो ये कर क्या आ रहा है कि जो डीसी में आपके पास रेजिस्टेंस आर ई मिल रही थी, एसी में दिस विल बी बायपास, सो आपको यहाँ डायरेक्ट ग्राउंड मिल जाएगा, तो दिस रेजिस्टेंस सिंपली विल नॉट बी पार्ट ऑफ यूर एसी सर्किट। अब हमें करना क्या होता है इन सर्किट्स में, हमें इसकी डीसी बायसिंग अलग कर, डीसी पार्ट को अलग करना होता है और एसी पार्ट को अलग करना होता है, किस तरीके से करते हैं अभी हम देखते हैं। सो जब मुझे डीसी बायसिंग करनी है, डीसी एनालिसिस करनी है सर्किट की, तो अगर मैं इन सबको रिमूव कर सकूं, अगर मुझे डीसी बायसिंग करनी है अपनी सर्किट की, उस वक्त हम क्या करते हैं, हम कैपेसिटर्स को ओपन सर्किट कर देते हैं, ठीक है, और मेरे पास कौन सा पोर्शन रह जाता है, सिर्फ ये पोर्शन रह जाता है जो आपको मैंने येलो से हाईलाइट किया हुआ, सो दिस इज द पोर्शन विच इज लेफ्ट, ऑल अदर थिंग्स गेट डिसकनेक्टेड, व्हाई, बिकॉज आपके पास जो एक कैपेसिटर है, दिस CC1 एंड दिस CC2 विल बी ओपन सर्किटेड एंड यू आर ओनली लेफ्ट विद दिस पार्ट। अच्छा जी, अब यहाँ पे क्या होता है, आपके पास दिस जीरो वोल्ट जो आपको यहाँ लिखा हुआ है, दिस इज नॉट वैलिड फॉर डीसी, इसकी इस डिस्कशन को हम यहाँ पे नहीं करेंगे, दिस जीरो विल अपेयर हेयर ओनली वेन वी आर टॉकिंग अबाउट एसी। सो अब हमारे पास क्या है, वीसीसी है, हम डीसी एनालिसिस करेंगे एंड देट विल बी डन। नाउ वेन वी आर डूइंग एसी एनालिसिस, वट वी डू इज हम सिर्फ एसी सोर्स को ही कंसिडर करेंगे, ठीक है, वी विल बी ओनली कंसिडर दिस सोर्स एंड वी विल रिमूव ऑल अवर डीसी सोर्सेज। डीसी सोर्सेज को रिमूव करने का मतलब क्या है कि हम जो डीसी सोर्सेज है उनको हम ग्राउंड कर देंगे, जब हम इसे ग्राउंड कर देंगे तो क्या होगा, दिस विल सिंपली बिकम जीरो वोल्ट, ठीक है, आपको जीरो वोल्ट यहाँ पे मिल जाएगा। अब नाउ दिस विल बी एक्टिंग, इस बात हम एसी एनालिसिस कर रहे हैं एंड दिस कैपेसिटर्स विल बी शॉर्ट सर्किटेड, तो शॉर्ट सर्किटेड का मतलब क्या है कि आपने सिंपली डायरेक्टली इनको यहाँ पे कनेक्ट कर दिया, सिमिलरली यहाँ पर, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, दिस कैपेसिटर विल बी शॉर्ट सर्किटेड और आपको यहाँ पे ग्राउंड मिल जाएगा, सो दिस रेजिस्टेंस विल सिंपली बी रिमूव। तो हम करते क्या है कि डीसी पार्ट को अलग करते हैं और फिर एसी पार्ट को अलग करते हैं, उसके बाद डीसी एनालिसिस हम पीछे कर चुके हैं, एसी एनालिसिस कैसे करनी है ये हम अगले लेक्चर के अंदर देखेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स।
So a brief summary of our discussion of the previous circuit is presented here. Discrete amplifier mein we have capacitor, iske apne capacitor hum use karte hain. That is to block the DC component ke aapke paas input side se koi DC aapke paas na aa raha ho. Kyun na aa raha ho? Taki aapki jo circuit ki DC biasing hai wo aapke paas affect na ho. Q point aapka disturb na ho, theek hai? So coupling capacitor aapne input side pe bhi lagaya hai aur output pe bhi aapne lagaya hai. Similarly aapne bypass capacitor use kiya hua hai. So that आपके पास एक सिग्नल ग्राउंड अपेयर हो रहा हो एमिटर के ऊपर, ठीक है जी? इसको प्लीज गो थ्रू दिस स्लाइड और आपको इंशाल्लाह उसके बाद ये क्लियर हो जाएगा. एंड मोर डिटेल्स अबाउट बायपास कैपेसिटर्स कैन बी फाउंड ऑन दिस स्लाइड, ठीक है जी? सो वही बेसिकली वही डिस्कशन है जो हमने पीछे किया था. इट इंश्योर्स कि आपके पास क्या हो एसी सर्किट के लिए या एसी एनालिसिस के लिए आपके पास एमिटर के ऊपर ग्राउंड अपेयर हो रहा होगा. अब ये किस तरीके से होता है, क्योंकि कैपेसिटर एक्ट्स एज अ as a low impedance path for AC of certain frequency, ठीक है, of desired frequency. तो हम assume ये करेंगे हम उसी frequency के ऊपर कर रहे हैं जिसके ऊपर आपके पास इसकी impedance बहुत low हो या ideally बिल्कुल zero हो जाए. So हम assume करेंगे कि it will be acting as a short circuit for AC. जब भी short हो जाएगा तो emitter के ऊपर आपके पास ground आ जाएगा. जब emitter पे ground आ जाएगा तो जो resistor RE आपने जो पीछे circuit में देखी थी वो simply bypass हो जाएगी. That is why it is called the bypass capacitor. और इस स्लाइड के ऊपर आपको कपलिंग कैपेसिटर के बारे में जो हमने डिस्कशन की है वो मैंने डिटेल में प्रोवाइड कर दिए. प्लीज गो थ्रू इट. व्हाट यू नीड टू नो इज दैट दिस विल बी ब्लॉकिंग डीसी कंपोनेंट एंड फॉर डीसी एनालिसिस दीस कैपेसिटर्स विल बी ओपन सर्किटेड. सो आज का लेक्चर खत्म करने से पहले हम एक छोटी सी एग्जांपल देख लेते हैं कि हमने क्या स्टेप्स करने होंगे. हम एनालिसिस नहीं कर रहे, मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि स्टेप्स में हमें किस तरीके से अलग करना है. दिस इज अ सर्किट ऑफ अ कॉमन एमिटर एम्पलीफायर, ठीक है? एमिटर पे यहाँ डायरेक्टली आपको एक ग्राउंड दिखाया हुआ है. अब हमें कर रहे हैं कि हमें इसकी डीसी एनालिसिस करनी है, हमें इसकी एसी एनालिसिस करनी है. यानी डीसी को अलग करना है, एसी को अलग करना है. सो फॉर इंस्टेंस अगर मैं डीसी की बात करूंगा तो मुझे क्या करना पड़ेगा? इफ आई एम टॉकिंग अबाउट डीसी तो उस वक्त मुझे एसी को सिंपली रिमूव करना होगा. दिस एसी विल बी रिमूव एंड दिस विल बी शॉर्ट सर्किटेड. हमारे वी विल ओनली हैव दिस वोल्टेज सोर्स ऑफ 3 वोल्ट एंड दिस विल बी नाउ दिस विल नो मोर बी पार्ट. ये सिंपली यहाँ से इसको रिमूव कर दें, यानी कि शॉर्ट कर दें. उसके बाद आप यहाँ पे आप केवीएल अप्लाई करके डीसी एनालिसिस कर सकते हैं एंड द सर्किट विल बी सॉल्व. यू विल बी एबल टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ कलेक्टर करंट, बेस करंट, एमिटर करंट, जैसे कि हम पीछे करते आए हैं, ठीक है? As far as AC is concerned, AC में अब हम क्या करेंगे? अगर हम AC की बात करें तो जब हम AC की बात करेंगे तो AC सर्किट के अंदर हमें क्या करना होगा कि हम इसे रिमूव कर देंगे. सिंपली शॉर्ट सर्किट हो जाएगा और दिस वोल्टेज सोर्स विल ऑल्सो बी रिमूव. रिमूव का मतलब क्या है कि हम इसको शॉर्ट कर देंगे. सो हियर दिस विल बी 0 वोल्ट. सिमिलरली दिस विल ऑल्सो बी रिमूव, 0 वोल्ट हो जाएगा, यानी कि शॉर्ट सर्किट. अब मेरे पास क्या है कि मुझे नेक्स्ट पार्ट इज आई हैव टू remove this symbol and इसकी जगह मुझे क्या करना है, to replace this by my model, small signal model से replace करते हैं. उसके बाद जो analysis करनी है वो आज का topic नहीं, इंशाल्लाह वो हम अगले lecture में देखेंगे. चलिए मैं आपको जो different circuits हैं या different parts हैं वो आपको दिखाता हूँ और फिर lecture खत्म करते हैं. इस slide पे आपको तीनों circuits दिए हुए हैं, ठीक है? So this is your DC part. AC नहीं है आपके पास, you have just 3 volt और आपने सिंपल इसकी एनालिसिस की, तमाम वैल्यूज निकाल ली जो कि हम पीछे कई बार कर चुके हैं. एसी इक्विवेलेंट सर्किट अगर बनाना हो तो डीसी को आपने रिमूव कर दिया. आप देख सकते हैं देयर इज नो डीसी सोर्स हियर, इट्स जस्ट एसी. एंड यहाँ पे भी जो डीसी सोर्स 10 वोल्ट थी वो ग्राउंड हो चुकी है. प्लीज पे अटेंशन है स्टूडेंट्स, ठीक है? फाइनली लास्ट पार्ट क्या है कि हमें इसका स्मॉल सिग्नल मॉडल बनाना है. सो ये जो सिंबल है इसको बस इस सिंबल को आपने रिप्लेस करना है एसी इक्विवेलेंट सर्किट में. बाकी सब कुछ वैसे का वैसा. आप देख सकते हैं कि अगर आप गौर करें तो दिस पार्ट इज एग्जैक्टली द सेम, इट हैज नॉट बी चेंज्ड. सो दिस इज द सेम एंड दिस इज द सेम. ओनली जो आपके पास बीच का पार्ट है उसको हमने चेंज किया है, ठीक है? एमिटर आपके पास नजर आ रहा है. रिमेंबर हियर द एमिटर इज ग्राउंडेड, देयरफॉर हमने यहाँ पे ग्राउंड किया है. ऐसा नहीं है कि हमेशा स्मॉल सिग्नल में एमिटर इज ग्राउंडेड, ठीक है? सो जो एमिटर के ऊपर जो वैल्यू है वो आपने लगानी है, ठीक है? यहाँ पे ग्राउंड है तो हमने लगा दिया. एसी सर्किट, मैं एसी इक्विवेलेंट सर्किट में बात करूं, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट डीसी इक्विवेलेंट सर्किट. इसके बाद इसकी एनालिसिस हमने कैसे करनी है, इस सर्किट की कैसे करनी है हमने एनालिसिस, दैट विल बी डन इंशाल्लाह इन आवर नेक्स्ट लेक्चर. सो आज के लिए इतना ही रखते हैं स्टूडेंट्स. थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद मी.
Inshallah, I will see you in our next online lecture. Till then, it's Muhammad Uwais signing off. Allah Hafiz.